शेर और छोटा पक्षी। घने जंगल में एक ताकतवर शेर सो रहा था। अचानक एक छोटा सा पक्षी उसके कान के पास चहचहाने लगा। शेर गुस्से में उठा और दहाड़ा, इतना छोटा होकर भी डर नहीं लगता? पक्षी बोला, डर ताकत से नहीं, सच्चाई से आता है। तभी शेर ने देखा एक शिकारी जाल बिछा चुका था और शेर का पंजा उसमें फंस गया। शेर दर्द से कराहने लगा। छोटे पक्षी ने जंगल के जानवरों को बुलाया। सबने मिलकर जाल काट दिया और शेर बच गया। शेर ने सिर झुकाकर कहा, आज समझ आया, छोटा होना कमजोरी नहीं और मदद कभी छोटी नहीं होती। सीख, हर किसी की अपनी अहमियत होती है।